अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मनो सलवा किचन में खुश आमदीद। मनो सलवा किचन में आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन निहारी। चिकन निहारी के लिए जो हमें इंग्रेडिएंट्स चाहिए हैं वो आप नोट कर लीजिए। चिकन तकरीबन ये मैंने 1.5 किलो के करीब लिया है और इसका बड़ा बड़ा पीस करवा लिए हुए हैं। निहारी पाउडर ये जो है मैंने बिल्कुल घर में बनाया था और आप अपने आराम से घर में बना सकते हैं। इसका रेसिपी जो है आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी। ये 2 टेबल स्पून पापरिका पाउडर है जिसे हम कश्मीरी सुर्ख मिर्च कहते हैं। इससे कलर बड़ा अच्छा आता है। और ये है रेड चिली पाउडर है, 2 टेबल स्पून लिया है। नमक आप हस्बे ज़ायका लें या अपने टेस्ट के हिसाब से ले लें। सौंठ है, ये सौंठ से भी टेस्ट बड़ा अच्छा आता है निहारी का, और ये मैंने तकरीबन 1 टेबल स्पून लिया है। हल्दी है, हल्दी मैंने तकरीबन 1 टीस्पून लिया है। टार्ट्रिक है, टार्ट्री जो है ये हमने आधा टीस्पून लिया है। लहसुन अदरक का पेस्ट है, ये हमने तकरीबन 1 टेबल स्पून लिया है। और ऑयल तकरीबन मैं इसमें 2 प्याली यूज़ करूँगी। इसके साथ ये मैंने पानी का 1 जग रखा हुआ है, ये तकरीबन मैं इसमें 2 जग पानी के इस्तेमाल करूँगी। गार्निश के लिए ये सारा है, लीमू है, मिर्चें हैं, अदरक है और हरा धनिया है। और ये जो है हम लीमू बीच में बाद में भी शामिल करेंगे। और ये आधा प्याली के करीब मैंने तकरीबन इसमें आटा लिया है जो हम इसमें शामिल करेंगे। तो आइए नाजरीन शुरू करते हैं अपनी रेसिपी को। तो आइए वीवर्स, हम स्टार्ट लेते हैं सारे मसालों से। तो ये जो मैंने निहारी मसाला बनाया था इन सबको हम एक जगह इकट्ठा कर लेते हैं ताकि हमें आसानी हो जाए। ये मैंने निहारी मसाला डाला, पापरिका पाउडर सारा इसमें शामिल किया है, रेड चिली भी आ गई हैं और हल्दी भी इसमें डाल दी, सौंठ इसमें डाल दिया है, टार्ट्रिक भी है और ये नमक इसमें डाल। अब इनको हम सब अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि हमें बनाते वक्त आसानी हो जाए। वीवर्स, ये मैंने ऑयल डाल के इसमें चिकन डाल दिया हुआ है। अब मैं इस चिकन को उस वक्त तक फ्राई करूँगी जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन हो जाएगा। जब ये गोल्डन ब्राउन होगा तो फिर इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। नाज़रीन, ये मेरा चिकन जो है वो गोल्डन ब्राउन हो चुका हुआ है। आप देखें इसमें कितना प्यारा कलर आ रहा है। अब इस स्टेज पे मैं इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट जो है वो शामिल करूँगी और उसके बाद हम इसको अच्छी सी भुनाई करेंगे। जी, हम इसकी अच्छी सी भुनाई करेंगे। नाज़रीन, ये जो है मेरा लहसुन अदरक का पेस्ट जो मैंने डाला था वो ब्राउन हो चुका हुआ है। अब इसके अंदर मैं ये जो मैंने सारे मसाले लगा कर रखे थे शामिल किए थे, अब वो मैं सब इसमें शामिल करूँगी और इसको थोड़ा सा भूनूँगी और फिर इसमें थोड़ा सी देर में मैं पानी ऐड करूँगी। चिकन जो है अब वो रेडी हो चुका है। अब इस स्टेज पे आकर मैं इसमें तकरीबन 2 जग पानी डालूँगी और इसको फिर मैं आधा घंटे के लिए तकरीबन हल्की दरमियानी आंच पे पकने के लिए रख दूँगी। उससे ये होगा कि चिकन जो है इसके लिए निहारी के लिए हमें बहुत अच्छा और गला हुआ जाना चाहिए। आप इसमें अगर चाहें तो ज़्यादा पानी भी कर सकते हैं, इसको और पका सकते हैं, लेकिन मैंने अभी इसमें सिर्फ 2 जग जो है पानी का वो डाला है। और वीवर, ये मेरा चिकन जो है गल के तैयार हो चुका हुआ है। अब इस पे ये देखिए मैं फ्लेम को जो है वो हल्का कर दूंगी ताकि ये जो ऑयल है वो सारा ऊपर आ जाए। और ये ऑयल जो है मैं एक अलहदा से बर्तन में निकाल लूँगी और उसको जब हम आटा डालेंगे तो वो ऑयल गायब हो जाता है, तो फिर वो वाला हम जो हमने उतारा होगा वो हम इसके ऊपर अलहदा से डालेंगे। अगर आप चाहें तो आप भगार बनाकर भी कश्मीरी मिर्च उसमें रट करके भी डाल सकते हैं। ये देखें ना वीवर्स के तमाम ऑयल जो है वो ऊपर आ चुका हुआ है। ये सारा ऑयल जो है मैं आस्ता आस्ता करके अपने इसमें बाउल में निकाल लूँगी और जिस वक्त हम इसको सर्व करेंगे तो ये ऑयल हम इसके ऊपर डाल देंगे। ये मेरा जो चिकन है बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका हुआ है, टेंडर हो चुका हुआ है। ये देखें आप बिल्कुल मेरी ये बोटियाँ चिकन की कि ये सब गल चुका हुआ है। अब मैंने जो ऑयल इस पे आया था वो मैंने उतार कर रख लिया है। अब इसमें मैं आहिस्ता आहिस्ता जो है वो आटा शामिल करूँगी। बाज़ लोग जो है इसकी ग्रेवी ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप उसमें मज़ीद पानी शामिल कर सकते हैं इस स्टेज पे, और बाज़ जो है वो कम करते हैं। तो आप जैसा आप शोरबा चाहते हैं वैसा आप इसमें अपनी मर्ज़ी से भी ऐड कर सकते हैं। तो मुझे अभी इसमें आटा शामिल करूँगी आहिस्ता आहिस्ता करके। आपको जैसा शोरबा चाहिए, थिक चाहिए, पतला चाहिए, तो आप उसमें आप कर लीजिएगा। ये मैं आटा इसमें आस्ता आस्ता करके मैंने सारा शामिल कर दिया है और ये अब इसको मैं थोड़ा सा
हल्की आंच पे किया है ताकि ये ना, अब इसका जो है ये थोड़ा सा तकरीबन मैं इसको ना ये देखें, ये अभी सही मतलब थिक होना शुरू हो गया है। अगर आप इससे ज़्यादा थिक चाहते हैं तो आप इसमें मज़ीद आटा शामिल कर सकते हैं, और जितना शोरबा चाहें आप इसमें शामिल कर सकते हैं। तकरीबन मुझे ऐसा ही चाहिए था। अब मैं इसको 15 मिनट के लिए पकने के लिए मज़ीद छोड़ दूँगी। नाज़रीन, ये जो निहारी है मेरी बनके तैयार हो चुकी हुई है। अब इस स्टेज पे मैं इसमें सिर्फ 1 लीमू का जो है अर्क शामिल करने जा रही हूँ, और इसके बाद मैं इसको अपनी डिश आउट करती हूँ। मेरी निहारी बनके तैयार हो चुकी है। जो मैंने इस पर से ऑयल उतारा था वो इस पर शामिल कर दिया हुआ है। आप भी मेरी रेसिपी से निहारी तैयार कीजिए। अगर आपको पसंद आए तो मुझे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को शेयर कीजिए। दुआओं में याद रखिए। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।